क्या आप भी एक ब्रेस्ट फीडिंग मॉम है और आपको भी सर्दी खांसी हो गई है? तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। ब्रेस्ट फीडिंग से बच्चे को सर्दी खांसी नहीं होती है। एक माँ का दूध अपने बच्चे को बीमार कैसे कर सकता है? अगर आपके बच्चे को भी सेम इन्फेक्शन है तो वो इन्फेक्शंस आपके छींकने से, खांसने से या उसके कंटिन्यू संपर्क में रखने से हुआ है, आपके मिल्क से नहीं होता है। गाइस, जब एक माँ बीमार होती है ना, तब भी उसकी बॉडीज़ में उसकी मिल्क में वो एंटीबॉडीज़ बनती है जो उसके बच्चे की कहीं ना कहीं सुरक्षा ही करती है। ये सबसे बड़ा मिथ है कि अगर माँ बच्चे को दूध पिलाएगी तो बच्चा भी बीमार हो जाएगा। बिना डॉक्टर की सलाह के अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग बंद कभी मत करवाना।